हो जा रहा है जो। अरे कोई स्क्वाड आ रही है। आगे वाले पे चलना, आगे Marked a वाले पे, आगे वाले location. पे। Marked a इधर वाले पे, इस location. तरफ वाले पे। नहीं नहीं, इधर इधर लूट कम हो रही है। नंबर भाई तेरे माइक पे बहुत आवाज आ रही भाई। किसके? आपके माइक पे। 4 नंबर। जी। ठीक। थैंक यू भाई। बैरल पड़ी है यहाँ पे जिसमें मैं हूँ। ठीक है। क्या? मुझे बंद पैर की आवाज आ गई थी मुझे, तभी गया पहले। अच्छा। I got supplies. मिल गई है। I need a mag. मिल गई। Marked a location. बैरल पड़ी है जहाँ वो घर में, उस वाले घर में। लेकिन ये I पड़ी है, got M4। लो। supplies. एम4 पड़ी है यहीं। पीछे आओ थोड़ा सा। मैगजीन तो नहीं चाहिए चले। नहीं है मेरे पे। मैग तो नहीं चाहिए किसी को। वो चाहिए स्कोप। 7 में इकट्ठा हो फिर से। अब भाई 4 नंबर थोड़ा माइक बंद कर लीजिए भाई। हम्म। भाई 100 पे ड्रॉप है। 1 सेकंड ब्रो, चल रहा है। I got supplies. चार नंबर की तरफ चलो यार जल्दी।
ये नॉक हो गया भाई, चलो, देखो वो अरे आके। चलो ना, चलो। चलो क्या है भाई, वो अकेला भाग गया टॉप पे। नहीं, नॉक किया, जल्दी बैठो। नहीं है, नहीं है। आ जाओ भैया लोग। चलो सामने बंदा, सामने बंदा, सामने बंदा। ये रुको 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 रुको। ये आरपी का बंदा है यहाँ पे। कहाँ मार? ये इधर पत्थर के पीछे, पत्थर के पीछे। Marked a location. Marked a location. हम्म, Marked a location. Marked a location. हो गया, आगे बढ़ गया, आगे बढ़ गया, चल। समझ में? आप ये नीचे उतरो, नीचे उतरो, मेरे पास आओ पहले। अरे वो आगे चला गया यार, चला गया वो है ये यहाँ Watch पे, out! Watch out! यहाँ पे इसी घर के पीछे जस्ट। ठीक है। ये बंदा और भी तो था यहाँ पे। एक मार दिया ना उसने। यार यहाँ पेटियां पड़ी हैं तो। यहाँ पे बंदा है। Marked a location. Marked a location. ठीक है। यहाँ Watch पत्थर out! के Watch पीछे। out! और भी बंदा है, ठीक है। किधर? मुझे नीचे होगा। ये कैसे कपड़े पहना था? ये मैं ध्यान नहीं दिया मैंने। अच्छा, कपड़े उतार दिए माता चोद ने। ये उतार दिए भाड़ू। ये तारे, हाँ ये। चलो, जोन में आ जाओ। ये सारे ठीक थे, मतलब अगले सीजन का हेलमेट बहुत अच्छा आ रहा है। अच्छा बैठ। चल चल चल। मैं क्या? अरे एक तो किल निकाल लेने दो तुम्हारी। उनके अंदर ले पहले तो कहीं सो सेफ। राइट फायरिंग हो रही है, ड्रॉप बॉट वाली है। बंदे हैं उस तरफ। गाड़ी आगे लेके आओ खींच के। बैठा, छत पे बैठा, छत पे, छत पे। Watch out! रुक जा रुक जा रुक Watch जा, छोड़ो out! छोड़ो गाड़ी छोड़ो, गाड़ी छोड़ो, गाड़ी छोड़ो। आगे लेके जाता, तू गाड़ी लेके नहीं जा आगे। उसको ना उधर रुक से जा, राइट से लो तो यार। ना वो यहीं से मार लेंगे पहले।
अबे किल चोरी हो गया बे साला। किल चोरी वो साला। इसके हाथ में बंदे हैं यहाँ पे। Marked a location. चलो बढ़िया, बच गया साला। ये हट, इस पत्थर के Marked पीछे a इधर। location. Marked a location. अभी अभी संभल के। नॉक है, नॉक अभी अभी नॉक है, अभी नॉक खत्म कर, अभी खत्म कर। खत्म हो जाएगा। चल नहीं आया अभी तक। आ गया, गाड़ी निकालो फटाफट। 5 में चाहिए, 5 में चाहिए। गाड़ी निकालनी पड़ेगी। दो बंदे बचे हैं। ओह 3 बंदे। टकाना जोन में लगा दे गाड़ी। नहीं नहीं, बैठो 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 बैठो, सॉरी। पुश मारो सब लोग पूरा। Marked a location. Marked a location. बंदा है। नहीं है। अबे यार, जोर बन गया, निकलो, जोर बन गया, निकलो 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 निकलो। रुको तो। अबे ये इधर लेटा हुआ था। Awesome. Awesome. बचा लिया, देखा। हम आटू चाटू तरह नहीं खेलते ना। नहीं इन वो लोग तो से ठीक है, मैंने इन लोग को ये लेटा घंटे। हुआ था, मैंने देखा ही नहीं इधर। अरे इन लोग को बताता ना मैं घंटे भर तो पागल हो जाता भाई। अभी इससे पहले मैं बता रहा था, मैं पागल हो गया था भाई। फिर भी बंदे को नहीं मार पाए। यही तो है अंतर और में हमें। अरे देखिए भाई साहब को घंटे भर से बता रहा था। अरे गाड़ी एक लेके बंदा घुस नीचे, एक गया। बंदा नीचे, एक बंदा नीचे गया Marked a इधर। location. Location. बढ़िया। डेड हेडशॉट। खत्म। एक बंदा बचा भाई। ऑल डेड होगी ना। नहीं एक बंदा था, ये अकेला था, पता नहीं संग दिखाई नहीं पड़ रहा है। नॉक हुआ था कि नहीं नीचे डेड वाला? डेड डेड किल हुआ है। हाँ तो लगता है। अभी इससे पहले गिली घास वाला भी मारा था ना, वो भी डेड हुआ था एकदम। हाँ, डेड ये हुआ अलग था। अलग है सवाल, इसका मतलब सब अलग अलग है। पर ऊपर वाले घर में हाँ कुछ रेंगने की आवाज आई थी मुझे भी। ऊपर इकट्ठा घुसना, जा ऊपर ऊपर घुसते हैं, आजा। कौन ऊपर हो? हाँ तो नहीं है। बहुत सड़ी का यहाँ कोने में लेटा हुआ था बाहर की तरफ। हाँ घसीटने की आई थी ना, तभी लग गया था मुझे।